सिखाऊंगी हाउ टू कंडक्ट दी नॉर्मल लेबर, और हम देखेंगे कि लेबर के लिए क्या क्या आर्टिकल्स चाहिए होता है और कैसे हम लेबर कंडक्ट करते हैं। तो सबसे पहले लेबर क्या होता है। लेबर इट इज़ अ सीरीज ऑफ इवेंट्स दैट टेक्स प्लेस इन द जेनाइटल ऑर्गन इन अ प्रोसेस टू एक्सपेल आउट द विएबल प्रोडक्ट ऑफ कंजम्पशन। तो लेबर एक प्रोसेस है, एक सीरीज ऑफ इवेंट है जहाँ पर जो प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन है जो कि फीटस है उसको एक्सपेल आउट किया जाता है। तो इस प्रोसेस में फोर स्टेजेस होते हैं। सबसे पहला स्टेज जो फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर है उसे हम कहते हैं डायलेशन ऑफ द सर्विक्स। सो इन दिस स्टेज देयर इज इट स्टार्ट्स फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द सर्विक्स एंड एंड्स विद द फुल डायलेटेशन ऑफ द सर्विक्स दैट इज 10 सेंटीमीटर्स। देन आफ्टर दैट कम्स द सेकेंड स्टेज। इट स्टार्ट्स फ्रॉम द full dilation of the cervix and ends with the delivery of the fetus. Then third stage of labor where it starts from the after the delivery of the fetus till the delivery of the placenta. And then the fourth stage which is observation stage. Here we observe the mother when their vitals are normal, then she is shifted to the postnatal ward. So these are the stages of labor, and today we will see about the second stage of labor where the fetus is expelled out and how we have to conduct a normal delivery. Okay, now we will see the articles required in the conduction of labor. So the first article is the gown. We have to have a gown, the sterile gown. Either we can also have the apron that we can use for downing. Then we are having gloves that we have to down. Then we are having fetoscope to assess the fetal heart rate and to examine the fetal condition. Then we are having the pads, that is to clean the area, perineal area, as well as to support the perineal area. Then we are having two artery forceps we are having, that we use to clamp the umbilical artery, and to cut the umbilical artery we are having umbilical scissors, cutting scissors. Then we are having a clamp that we have to use when the after the delivery of fetus has to be clamped. Then this is the episiotomy tray. So in this tray we are having a lignocaine, the gel lignocaine that is to anesthetize, local anesthesia karne ke liye hai. We are having a this is the needle holder for suturing, and then we are having episiotomy scissors to cut the then we are having a needle and syringe to give the local anesthesia. Now for the baby we are having another tray. We have to keep two towels, and when the labor starts we have to keep this towel over the warmer so that we use a pre-warmed towel for the baby. Then we are having vitamin K injection to give to the fetus, and then we are having this is mucus sucker to clean the mucus of the fetus after the delivery of the fetus. In the second stage of labor, now we are going to see the procedure how to conduct the normal delivery. So before that we need to have the preparation of the mother. So in that we have to assess the condition of the mother, we have to assess the condition of the fetus, that fetal heart rate is coming normal, and we make the partograph in the first stage of labor and see whether the labor is going in a normal process or not. तो जो लेटेंट फेज है उसके बाद एक्टिव फेज है, ये कॉन्ट्रैक्शन का लेबर, जो लेबर का फेज है वो सही से जा रहा है कि नहीं ये देखना है. एंड देन सेकेंड स्टेज ऑफ लेबर चालू होता है जब 10 सेंटीमीटर डायलेशन हो जाता है सर्विक्स का, उसके बाद हमारा सेकेंड स्टेज ऑफ लेबर चालू होता है. तो उससे पहले ही जब मदर का 3 सेंटीमीटर डायलेशन होता है उसके बाद से मदर को हम लेबर रूम में लेके आते हैं और कॉन्ट्रैक्शंस होते रहते हैं. मदर को डोर्सल रेकमेंड पोजीशन आपको देना है और एक्सपोज करना है द जेनाइटल एरिया सो एज टू विजुअलाइज द प्रोग्रेस ऑफ लेबर. और पर वजाइनल एग्जाम
एग्जामिनेशन करना है टू असेस द वेयर द फीटस हैज रीच्ड, व्हाट इज द स्टेशन ऑफ द फीटस, एंड जो हमने मैकेनिज्म ऑफ लेबर में पढ़ा है, ये मैंने सेकेंड आपको अलग से एक वीडियो बनाया है, उसमें आप देख सकते हैं मैकेनिज्म ऑफ लेबर कैसे होता है। तो मैकेनिज्म ऑफ लेबर में जब क्राउनिंग हो जाता है उसके बाद हमारा कंडक्शन ऑफ लेबर चालू होता है। तो जैसे ही क्राउनिंग हो जाती है, क्राउनिंग होने पर आपको जो फीटस है उसका हेड विजिबल होने लगेगा और वजाइना बल्ज आउट होगा, पेरिनियम बल्ज आउट होगा, एनल फ्लेयरिंग होगी, तो ये सब साइंस है क्राउनिंग के। तो जैसे ही इस स्टेज में आता है आपका प्रोसेस ऑफ लेबर, कंडक्शन ऑफ लेबर चालू होता है। अब इस स्टेज में आपको प्रिपेयर करना है फॉर द लेबर प्रोसेस। अब इस स्टेज में हमको मदर को प्रिपेयर करना है, तो मैकिंटोश लगा देना चाहिए और नीचे बकेट होना चाहिए, येलो कलर का बकेट होता है। एंड उसके बाद आपको ट्रे प्रिपेयर करके रखना है, पहले से ट्रे प्रिपेयर करके रखना है, और आप हैंड वॉशिंग और ग्लविंग्स करके, गाउनिंग एंड ग्लविंग करके आपका प्रोसीजर चालू होगा। अब मैंने ग्लविंग और गाउनिंग कर लिया है, इसके बाद प्रोसीजर चालू होता है। जैसे ही आप क्राउनिंग देखेंगे आपको देखना है वजाइनल एग्जामिनेशन करके कि हेड ऑफ द फीटस कहाँ तक पहुँचा है, और आपको पेरिनियल कंडीशन देखनी है कि पेरिनियम का कंडीशन कैसा है। अगर आपको लग रहा है कि पेरिनियम टियर हो सकता है तो आप इस स्टेज पे जब बल्जिंग आउट हो रहा है इस स्टेज पे आप एपिजियोटोमी कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि देर इज नो नीड ऑफ एपिजियोटोमी देन यू हैव टू कंडक्ट द लेबर। तो इस स्टेज में आपको देखना है कि मदर का कॉन्ट्रैक्शन कैसे आ रहा है, स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन आने पर ही आपको डिलीवरी कंडक्ट करनी है, आपको मदर को फोर्स नहीं करना है। इट शुड बी डन इन बिटवीन द कॉन्ट्रैक्शन, दैट इज व्हेन द कॉन्ट्रैक्शन इज कमिंग देन ओनली द मदर हैव टू अप्लाई द प्रेशर, एंड व्हेन देन आफ्टर ड्यूरिंग दैट सीवियर कॉन्ट्रैक्शन व्हेन द मदर इज अप्लाइंग प्रेशर, उसके साथ ही जो फीटस है इसका एक्सपल्शन होता है। तो आफ्टर द क्राउनिंग आप देखेंगे जैसे नीचे आ रहा है, तो आपको लेना है पेरिनियल पैड्स, और पैड से आपको यहाँ पर करना है सपोर्ट। तो सपोर्ट आपको जो सपोर्ट प्रोवाइड करना है, क्योंकि मदर प्रेशर कर रही है, पुशिंग एफर्ट कर रही है, उसके साथ फीटस अपने आप आएगा, आपको फोर्सफुली उसको एक्सट्रैक्ट नहीं करना है, आपको जस्ट सपोर्ट करना है पेरिनियल एरिया सो दैट देर इज नो टीयर इन द पेरिनियल एरिया। तो इसके अगर टीयर होता है तो पोस्टनेटल पोस्टपार्टल हेमरेज हो सकता है, तो उसको हमें प्रिवेंट करना है। इसके लिए पेरिनियल पैड लगा के आपको इसको सपोर्ट करना है। देन द फीटस आफ्टर दिस विल देर विल बी एक्सटेंशन, विद द प्रोसेस ऑफ एक्सटेंशन या हेड ऑफ द फीटस डिलीवर हो जाता है। तो जैसे ही हेड ऑफ द फीटस डिलीवर होता है आपको इसके बाद थोड़ा वेट करना है, क्योंकि एक और कॉन्ट्रैक्शन आएगा, उसके बाद ही देर विल बी डिलीवरी ऑफ द शोल्डर। तो बाय द टाइम देर विल बी रेस्टिट्यूशन, तो रेस्टिट्यूशन आप देख सकते हैं कि हेड जो है टिल्ट होगा एक साइड पे, और उसके बाद इंटरनल रोटेशन ऑफ द शोल्डर्स विल हैपन एंड एक्सटर्नल रोटेशन ऑफ द हेड विल हैपन। अब इसके बाद जो है डिलीवरी ऑफ शोल्डर्स होगा, तो यू हैव टू सपोर्ट हियर एंड यू हैव टू आपको ऐसे हैंड पकड़ना, एक आपका हैंड नीचे ईयर्स के साइड में होना चाहिए, और ऐसे करके पहले आपको एंटीरियर शोल्डर्स डिलीवर करने हैं, उसके बाद आपको पोस्टीरियर शोल्डर यू हैव टू स्वीप इट आउट फ्रॉम द पेरिनियम एंड देन द बेबी इज डिलीवर्ड ओवर द मदर्स एब्डोमेन। सो इमीडिएटली व्हेन द बेबी इज डिलीवर्ड इन द मदर्स एब्डोमेन आपको उसी टाइम पर टाइम देखना है कि क्या टाइम हुआ है बेबी के डिलीवरी का, और साथ में जल्दी से आपको लगाना है ट्रू आर्टरीज इन द अम्बिलिकल कॉर्ड। फिर इस एक जो पोर्शन है यहाँ पर हमें कट करना होगा यूजिंग द अम्बिलिकल सीजर्स, आपको यहाँ पर इसे कट करना है, और फिर बेबी को हमें वार्मर की तरफ लेके जाना है। आफ्टर कटिंग द अम्बिलिकल कॉर्ड वी हैव टू इमीडिएटली टेक द बेबी टू द वार्मर एंड वी हैव टू कीप द बेबी ऑन द वार्मर एंड वी हैव टू क्लीन द एंड डू द इमीडिएट केयर ऑफ द न्यू बॉर्न।
सो दिस वॉज द कंडक्शन ऑफ लेबर. ऐसे हम डिलीवरी ऑफ फीटस करते हैं. आपको जस्ट सपोर्ट करना है और मेटरनल फोर्स जो पुशिंग एफर्ट है उससे डिलीवरी हो जाती है. आपको बस ध्यान देना है कि पेरिनियल टीयर ना हो और टाइम रहते आपको एपिजियोटॉमी करना है. सो ये दिस वॉज ऑल अबाउट द डिलीवरी कंडक्शन ऑफ नॉर्मल लेबर. सी यू इन द नेक्स्ट.